सो हे गाइस, आप देख सकते हैं अभी यहाँ पे स्नो ब्लोअर में थोड़ा सा ड्राइवे साफ़ कर दे रहे हैं यहाँ पे। मेन प्रॉब्लम है ये जो ब्लोइंग स्नो है, आप देख सकते हो विंड कितना ज़्यादा है। और ये अभी यहाँ पे टेम्परेचर है -25 एंड यहाँ पे आज 35 to 40 सेंटीमीटर स्नो हुआ है। इट्स अ मेजर स्नोफॉल इन टोरंटो। मैं अपने हस्बैंड का थोड़ा सा हेल्प करने की कोशिश कर रही हूँ इन द स्ट्रगल एंड ही इज़ ट्राइंग टू डू इन द ब्लोअर। सो दोनों मिलके 2-3 घंटा तो लगेगा इसको पूरी करने के लिए। तो देखें, देयर इज़ नो प्लेस टू कीप द स्नो एक्चुअली, एंड वो हमारे नेबर अंकल भी लगे हुए हैं। सो देख सकते हो हमारे यहाँ की हालत ऑफ फ्रीजिंग स्नो।